मेरे प्यारे सुरेश जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। सुरेश जी कुछ प्यार कहते हैं, कुछ आशिक कहते हैं कि सुरेश जी कुछ प्यार कहते हैं, कुछ आशिक कहते हैं, कुछ लोग इसे बंदगी कहते हैं। जिसके साथ हम मोहब्बत करते हैं कि जिसके साथ हम मोहब्बत करते हैं, हम उसे अपनी जिंदगी कहते हैं।